हाय दोस्तों, मेरा नाम राजू, आप देख रहे हैं आरएल बाइक पॉइंट यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है दोस्तों बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, क्योंकि ये टॉपिक के लिए मैंने बहुत से दोस्तों मैंने वेट किया था दोस्तों, क्योंकि आज का वो दिन आ चुका है दोस्तों मैंने आज लाइव आपको दिखाऊंगा ये प्रॉब्लम। मतलब ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों, हर इंसान का साथ प्रॉब्लम हो सकता है। मतलब हर इंसान के साथ ये प्रॉब्लम दोस्तों आ सकते हैं दोस्तों चलिए हम पहले ये गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके देखेंगे और ये प्रॉब्लम क्या है और उसका सल्यूशन क्या है। चलिए हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। ये हमारा पास अभी होंडा का यूनिकॉर्न है दोस्तों। ये नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ यूनिकॉर्न ही है दोस्तों। बजाज पल्सर और वगैरह बहुत बाइक का ये प्रॉब्लम होता है। पहले हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, आवाज़ देख सकते हैं, गाड़ी बंद हो गया। तो बताऊँ, आप गौर से ध्यान दीजिए दोस्तों, आप पूरा ध्यान दीजिए। जैसे गाड़ी बंद होने वाला है और आवाज़ तो बहुत बोरी जैसा आवाज़ आता है, जैसे हमारा इंजन का अंदर टूट गया है। चलिए मैंने गाड़ी को बंद करता हूँ दोस्तों। आप मैंने जो देखा है उस आवाज़, ये बहुत बुरा आवाज़ है, जैसे हमारा इंजन का अंदर कुछ टूट गया और टाइमिंग चेन वगैरह टूट गया वगैरह बहुत कंडीशन है दोस्तों ये हम पूरा छोटा सा चीज़ चेंज करके उसको पूरा हम उसको सही करेंगे और चलिए हम उसको दिखाएंगे क्या प्रॉब्लम दोस्तों। पहले हम ये दोनों स्क्रू खोलेंगे, दोनों 8 नंबर का बोल्ट खोलेंगे हम। ये चोक को निकालेंगे, साइड करेंगे हम। उसका बाद हम ये जो टेंशनर का ये बोल्ट खोलेंगे, थोड़ा ढीला करेंगे बीच का। ये पल्सर का वगैरह इधर यहाँ हमारा 10 नंबर का नट होता है यहाँ, और ये यूनिकॉर्न में लेंगे इसमें। तो हम ये 8 नंबर का दोनों बोल्ट खोलेंगे टेंशनर का। दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा टेंशनर है, टाइमिंग चेन का जो होता है हमारा टेंशनर। ये हमारा टाइमिंग चेन का टेंशनर ये पूरा काम नहीं करता है दोस्तों। ये जो है ये 12 आने वाला है, ये पूरा काम है। हम इसको ये स्क्रू खोलेंगे हम। स्क्रू खोलेंगे, उसको चेक करेंगे। देखिए ये जो चीज़ है दोस्तों, ये बाहर आने वाला है, ये हमारा बाहर नहीं आता है दोस्तों। उसका अंदर आवाज़ भी बहुत सारे आवाज़ भी आता है। मतलब हमारा ये टेंशनर काम नहीं करता है। हम उसको थोड़ा स्क्रू ड्राइवर से घुमाएंगे, देखेंगे। स्क्रू ड्राइवर लेके आए दोस्तों। जब भी हम उसको पैकिंग को निकालेंगे, यहाँ रखेंगे। ये जब भी हम ये को ढीला करेंगे, ये ऑटोमेटिक आता है। ये देखिए आया। ये आने के बाद ये देखिए दोस्तों, हम जब भी थप मारा है, ये अंदर चला गया। ये मतलब ये पूरा ख़राब है, पूरा डैमेज है दोस्तों। ये जब भी हम जितना प्रेस करो ये नहीं जाना चाहिए। ये देखिए अंदर गया। ये हम टेंशन को चेंज करेंगे, चेंज करके हम चेक करेंगे आवाज़ जाता है कि नहीं। ये हमारा पास बजाज का है, डिस्कवर का। आप देख सकते हैं बजाज डिस्कवरी का है दोस्तों। ये ऑलमोस्ट बजाज डिस्कवरी का सेम ही होता है हमारा जैसा सुपर स्प्लेंडर का, और होंडा यूनिकॉर्न, हमारा होंडा साइन, सीवी यूनिकॉर्न बस सेम है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो चीज़ है, ये जितना प्रेस करो ये अंदर नहीं जाएंगे दोस्तों। ये देखिए मैं जितना प्रेस करता मेरा अंदर रेड हो चुका है, मतलब ये अंदर नहीं जाएंगे दोस्तों। जब भी हम उसको ढीला करता हूँ, देखिए अंदर गया। उसके बाद हम उसको उसमें लगाएंगे, पैकिंग को लगाएंगे उसमें। लगा दिया। उसके बाद हम दोनों बोल्ट लगाएंगे। दोस्तों मैंने ये फिर टाइट कर दिया। उसके बाद हम उसको ढीला करेंगे, जो हमने लॉक किया था उसको ढीला कर दिया।
उसके बाद हम ये जो उसका जो एलिंग स्क्रू लगा दिया। उसके बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे दोस्तों। मैंने ऑन कर दिया, गाड़ी को स्टार्ट करेंगे दोस्तों। आप सुन सकता है दोस्तों, आप सुन सकते हैं पूरी तरीके से हमारा साउंड ख़त्म हो गया। सिर्फ हम टेंशन चेंज किया, साउंड ही तरीके से साउंड पूरा ख़त्म हो गया। क्योंकि पहले जो कस्टमर के मन में जो था दोस्तों, ये हमारा टाइमिंग चेन का प्रॉब्लम है, दूसरा वगैरह इंजन का अंदर प्रॉब्लम है, बहुत सारे कंडीशन था दोस्तों। अभी पूरा एक ही टेंशन में दोस्तों हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया दोस्तों। ये वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर एंड कमेंट सब्सक्राइब करिए। चलिए नेक्स्ट अच्छा वीडियो के साथ फिर आऊँगा, तब तक जय हिंद।